Hi, I'm Himanshu and I want to create content. पर मुझे भी मेरी नीच पता नहीं है। और मुझे इन सब बकचोदियों की आदत नहीं है। तो हमें किन चीजों की आदत है? गुड क्वेश्चन, यू आर ए गुड क्वेश्चन। तो पेज के नाम से तो पता चल ही गया होगा, लेकिन क्यों? क्योंकि हमारी जान ही यही है। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया, संभालो मुझको ओ मेरे यारों। तो आज के लिए इतना ही, चलिए कल मिलते हैं।